हेलो गाइस, तो कैसे हैं सब? खैरियत होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों, क्या आपको भी रेडमी फ़ोन में, एंड्रॉयड फ़ोन में यानी कि साउंड के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है? यानी कि जब भी आपको कोई कॉल करे तो आपको यानी कि मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर कि आप कोई म्यूज़िक ऑन करते हैं तो वहाँ पर आपको साउंड की आवाज़ जो है नहीं आ रही है, साउंड हमें सुनाई नहीं दे रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आपने क्या करना है, सबसे पहला जो काम है, आपने अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों सबसे पहला जो काम कर लेना है, उसके बाद दोस्तों अब आपने यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है, ठीक। दोस्तों यहाँ पर आपने चेक कर लेना है कि आपको यहाँ पर जब वॉल्यूम के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही तो आपने यहाँ पर इसको फुल रखना है, ठीक है। तो यहाँ से भी आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। उसके बाद दोस्तों ये भी ठीक है, तो आपने क्या करना है, आपने अपने अबाउट फ़ोन में आ जाना है, ठीक है। अगर तो आपका यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट है तो आपने यहाँ पर अपने अपडेट कर लेना है, ठीक है। अपडेट पे क्लिक करना तो और आपने यहाँ पर चेक कर लेना है अपडेट है या नहीं, ठीक है। इसको अपडेट लाजमी से कर लेना है। और ये भी ठीक है, अपडेट भी कर लिया आपने, तो फिर भी यही प्रॉब्लम आ रही है तो आपने करना क्या दोस्तों, आपने अपने मोबाइल को रिबूट कर लेना है, यानी कि रीस्टार्ट कर लेना है, बंद करके दोबारा से ऑन कर लेना है। इसके बाद भी आपको यही यही प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो आपने फिर अपने मोबाइल को किसी शॉप पे लेके जाना है, उनको बताना है कि ये मसला आ रहा है, तो वो आपको ठीक करके दे सकते हैं। तो ओके गाइज, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।